कुछ नहीं कहना मुझे, कुछ नहीं। ऐ मैलू समझाई से भगवान के देव सब कुछ है, गाड़ी है, बंगला है, रुपया है, पैसा है, इज्जत है, शोहरत है, फिर भी चला एक मच्छर आदमी को हिजड़ा बना देता है। अच्छा है, कुछ नहीं कहना मुझे। उसके बाद हमारे मिथुन चक्रवर्ती जी आते हैं और बोलते हैं, जो मनीष भैया की तरह बोलते हैं, माँ मैं तेरा विजय हूं माँ, मैं तेरे आंचल में छिपाऊंगा तो भारत माँ की अच्छा कौन करेगा। माँ हंसी बात है माँ, तेरा विजय विजय बना है। मेरा नाम शंकर दादा है और ये भीमा का अदालत है। क्या ना जो वर्दी को खेल और कानून को रखे समझता है, ज्वाला उसे मारता नहीं मार देता है। अच्छा लगे ताली बजा दीजिए। उसके बाद फिर अमरेशपुरी बोलते हैं, 1 मिनट काजी साहब, इससे पहले ये एतबार कर लिया जाए ये सच्चा मुसलमान बनने की काबिल है या नहीं। ओए होए बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। अब बोलो इस्लाम जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद। ओए होए अब बोलो हिंदुस्तान मुर्दाबाद। अच्छा बोले तुम्हारा पाकिस्तान जिंदाबाद था, उससे मुझे कोई इतराज नहीं, पर मेरा हिंदुस्तान जिंदाबाद है, जिंदाबाद था और जिंदाबाद रहेगा। ओए होए मेरा बस चले तो एक एक हिंदुस्तानी पे गोली सुना दो। किन हिंदुस्तानी बुलाने की बात कर रहे हैं आप? हम हिंदुस्तानियों के वजह से आप लोगों का वजूद है। बंटवारे को साथ ऐसा है कि हम लोगों ने 65 करोड़ रुपए देख रहे तब आए थे, सर पे तर पर आया था। बरसात में बचने की हैसियत नहीं और गोलीबारी की बात कर रहे हैं। मेरा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। तू जिंदा इसलिए है क्योंकि मेरी कस्टडी में है और मात पीला में भी जानते हैं या तो खाना भी। हम गांधी जी को भी पूछते हैं, चंद्रशेखर आजाद को भी। मैं भी पहले प्यार से समझाता हूँ और उसके बाद हथियार से। तू किस तरह सुधारना चाहता है फैसला तेरे हाथ में। अच्छा लगता है, ताली बजा दिया। आइए इसके बाद एक प्राण का रॉकेट तैयार है, तुम सोना लेकर हमारी अड्डे पर आ जाना। हम आज ही सोना लेकर बेतिया के लिए रवाना होंगे। बरखुदारी शहर में नए आए हो, वरना मनीष भैया को कौन नहीं जानता। धंधे की बात कर लाला, धंधे की। ऐसे ऐसे बहुत सारा एक्टर है जिनका आवाज में रवि किशन एक है जो बोलते हैं, रवि किशन होते हैं। पवन सिंह बोलते हैं, मैं इस देश का इमाम हूं, ये देश मेरा राम है, सीना चीर कर दिखा दूंगा। अंदर बैठा हिंदुस्तान है, प्रेम से बोली भारत माता की। एक तरफ पवन सिंह होते हैं और एक तरफ रवि किशन। पवन सिंह बोलते हैं, फिल्म का अच्छा चला दुपट्टा का डायलॉग है, शिकार के बाद मत कर वीर प्रताप, जंगल में 20 की भी मिल के हाथी के मार सकेला, लेकिन वे हाथी जब सनक चला सारा जंगल के रौंद के रख देला। होला बाबू होला, सारा जंगल घूमेला, बाकी तुहार नजर शेर पर ना पड़ा। होला बाबू होला, जब शेर बैठ जाला ना तो चूहा ओकरी अगल बगल ऐसे फुदक के निकल जाला, बाकी वे शेर जब दहाड़ेला सारा जंगल भागत भागत कम पड़ जाला। होला बाबू होला। तो ठीक बा, के शेर बा के बबर शेर, आज फैसला हुई जा। ठीक बा, कल 11 बजे हम और तू बीच में क्यों ना। अच्छा लागल तो ताली जरूर बजे। शक्ति कपूर। इसके बाद शक्ति कपूर आते हैं। आओ बाबे दे आओ राधा बाबू दूध दे, मैं तोता था नन्ना था नंदू, आओ आओ आए। और एक फिल्म है जो जिसमें अमरीश पुरी होते हैं, जो करण अर्जुन फिल्म का डायलॉग है, जिसमें फीमेल एक्टर का आवाज है। अमरीश पुरी बोलते हैं, पुजारी जी मेरे बेटे फुलाए जा रहे हैं, आए हैं देवी मां से आशीर्वाद देने के लिए। माँ की
कलेजा दुखाकर तू अपनी बेटी की भीख मांग रहा है। भीख तो तुझे मेरी बेटी से मांगनी पड़ेगी, अपने जीवन की भिक्षा और अपने जीने की इच्छा। बेवकूफ औरत, मरे हुए कभी वापस नहीं आते। मेरे करण अर्जुन आएंगे, याद रखना दुर्जन। मेरे करण अर्जुन आएंगे, आसमान की सेना चढ़ के आएंगे। हे माँ तेरा अर्जुन आ गया माँ, हे माँ। अच्छा लगे तो जोरदार ताली बजा दीजिए। और मैं बता दूं, मेरा नाम भोला श्रीवास्तव, एक चैनल